प्रकार से हम माथना में आए हैं और माथना में काम करने आई है। और पत्थर में देख सकते हैं आप पानी पानी ही पानी, और इधर भी पानी ही पानी, सब जगह पानी ही पानी, झरने जैसा लग रहा है। मतलब या क्या ही बोल सकते आप, पत्थरों में से पानी आ रहा और फिसल फिसल के हम भी जा रहे हैं। इस प्रकार से बरसात का मौसम है और ये अभी से झर चालू हो गया नहीं, यानी कि पानी अभी काफ़ी है। तो किन से आ रहा है? यहीं से आ रहा, आगे से भी होगा, आगे से हो सकता। चलो उधर जाके देखते, आगे जाके देखते हैं। एंड गाइस हम ऐसे उबड़ खाबड़ में कूद पड़े हैं और आपको दिखाते तो ये पत्थर में से, हाँ पत्थरों पर ये पानी पानी, यहाँ से पानी आ रहा और आगे तो कोई ऐसी सुविधा नहीं है। फिर